देखिए दोस्तों, हम लोग वैक्यूम करना स्टार्ट कर दिए हैं। वैक्यूम के लिए भी सेम वही प्रोसेस है जो हम लोग इस पाइप को इस मशीन में लगा देना है। बाकी पाइप वही रहेगा लगा हुआ। और अभी जो है हम लोग को सुई जो है -30 में जाएगा। अभी देख सकते हैं धीरे धीरे -30 की ओर जा रहा है। -30 में जाएगा। -30 में जाने के बाद जो है फिर हम लोग कुछ देर फिर भी और होने देंगे एक्स्ट्रा।